तो आज सुबह सुबह हम अपने बजीज बर्ड को दाना और पानी डालकर जल्दी से इन्हें दे देते हैं। ये देखो कितने खुश हैं यहाँ पर न्यू केज में, आप लोग देख सकते हो। फिर हम आ गए अपने कबूतरों को खोलने। ये देख सकते हो गाइस हमारे कबूतर। अब हम ये वाली कबूतर को उड़ाएंगे। ये देखो गाइस कैसे उड़ी। तो इसका पूरा पर नहीं आया गाइस। अभी चलो इन्हें दाना पानी डाल देते हैं। फिर हम छोटी वाली मादी को छतरी पर बैठाएंगे गाइस। ये देखो गाइस छतरी पर बैठा दिया, बड़ी वाली पर नहीं, नीचे ही वाली पर बैठा है। चलो अब खिला पिलाकर बंद कर देते हैं गाइस। और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर से कर देना। बाय गाइस।